YouTube का इन डार्क सीक्रेट्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। साउंड इफ़ेक्ट्स सुनने में बहुत सिंपल है, मगर आप भरोसा करो, यही साउंड इफ़ेक्ट्स जब हम कोई भी वीडियो में यूज़ करता है तो वो वीडियो 100% प्रोफेशनल दिखता है और उसमें अनबिलीवेबल एंगेजिंग आता है और उसमें 100% चांस है वो वीडियो वायरल होने का। कोई भी एडिटर इस हद तक प्रोफेशनल नहीं बन सकता जब तक वो इस स्किल्स को ठीक से नहीं सीखते। तो आज मैं आप लोगों के लिए कुछ एग्जाम्पल्स दिखाता है जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स और क्रिएटर्स या फिर हमारे अलावा भी कहीं और कोई इंटेलिजेंट लाइफ। तो जो भी साउंड्स मैं इसमें दे रहा है आपको यूट्यूब से ही मिल जाएगा, जो नहीं मिलता है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डालता है, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट द साउंड इफेक्ट्स।